दोस्तों आप जो देख रहे हैं ये बड़ी बिग कतला फिश है। ये हमारे भारत की बड़ी नदियों में, बड़े बड़े डैमों, तालाबों में 1 कुंटल 1.5 कुंटल तक की देखने को मिल चुकी है। आप देखिए। हाय नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। मैं हूं एक बार पौंड गुरुजी चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज एक नई वीडियो आपके लिए लाया हूं हमारे देश में बरसों से पाली जाने वाली मछली कतले के बारे में। आप देखेंगे कतला मछली। आइए दोस्तों हम देखते हैं कतला मछली। जो आप देख रहे हैं ये कतला मछली है। ये IMC फिश होती है और शाकाहारी मछली है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने से आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा दोस्तों, मगर मेरी हर एक वीडियो आप तक पहुंचेगी। और आप जब मेरी वीडियो देखेंगे जो आपका प्यार है वो कमेंट के माध्यम से मेरे को मिलेगा। तो दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।